जय गुरु गोरखनाथ जी। चिन्नापट्टन से चलकर गोरखनाथ जी कलिंगा के साथ तिरिया राज्य की राजधानी श्रृंगमुरड नगर में जा पहुँचे। कलिंगा ने अपने आने की सूचना राज दरबार में भेज दी। वहाँ से हुक्म आ गया कि वह दरबार में उपस्थित होकर अपनी कला प्रदर्शन करे। कलिंगा ने गोरखनाथ जी से कहा, महाराज, अब आप अपनी योग विद्या द्वारा स्त्री रूप बना लें और मेरे साथ राज दरबार में चलें। गोरखनाथ जी ने पल भर में ही मंत्र पढ़कर अपना स्वरूप स्त्री जैसा बना लिया। कलिंगा यह देखकर अत्यंत प्रसन्न हुई। वह गोरखनाथ तथा अन्य साजिंदाओं के साथ रथ में बैठकर राज दरबार में जा पहुँचे। राज दरबार में रत्न सिंहासन के ऊपर मत्स्येंद्रनाथ रानी मैनाकनी के साथ विराजमान थे। उनकी वेशभूषा राजसी थी। ऐसा प्रतीत होता था जैसे साक्षात लक्ष्मी नारायण सिंहासन पर बैठे हुए हों। कलिंगा ने अपनी सब साथियों के साथ राजा तथा रानी को नमस्कार किया। गोरखनाथ जी ने मन ही मन अपने गुरु को प्रणाम किया। तदुपरांत संगीत गोष्ठी प्रारंभ हुई। कलिंगा ने गाना आरंभ किया। उसका स्वर किन्नरियों को भी लज्जित करने वाला था। अन्य साजिंदाओं ने सितार, वीणा, पखावज आदि वाद्य यंत्र बजाने आरंभ किए। स्त्री रूपी गोरखनाथ मृदंग बजाने लगे। संगीत गोष्ठी का यौवन अपनी बहार पर आ पहुंचा। गोरखनाथ का मृदंग वादन अनुपम था। वे जिस समय सम पर थाप लगाते थे, उस समय दरबार में सर्वत्र वाह वाह की आवाज़ गूंज उठती थी। कुछ देर बाद गोरखनाथ जी ने अपने मृदंग की गत बदल दी। उसके साथ चलने वाली कलिंगा का नृत्य इंद्र की अप्सराओं के नृत्य को लज्जित करने लगा। उसके पाँव के घुंघरू ताल पर इस प्रकार थिरकने लगे कि चारों ओर धन्य है धन्य का स्वर गूंज उठा। मैनाकनी और मत्स्येंद्रनाथ उसे देखकर मुग्ध हो गए। इसी समय गोरखनाथ जी ने इस प्रकार मृदंग बजाना आरंभ किया कि उसमें से निकलने वाली ध्वनि में चेत मच्छंदर गोरख आया, चेत मच्छंदर गोरख आया शब्द स्पष्ट सुनाई देने लगे। ये शब्द मत्स्येंद्रनाथ जी के हृदय के भीतर प्रविष्ट हो गए और उन्हें स्पष्ट आभास हो गया कि गोरखनाथ यहाँ आ पहुँचा है। वे अपने सिंहासन से ऊपर नीचे उठने बैठने लगे। फिर उन्होंने मैनाकनी के कान में धीरे से कहा, हे मैनाकनी, मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि यहाँ गोरखनाथ आ पहुँचा है। मैनाकनी ने पूछा, आपको यह कैसे मालूम हुआ? मत्स्येंद्रनाथ जी बोले, इस मृदंग में से जो बोल निकल रहे हैं उन्हें तुम ध्यान से सुनो तो सब कुछ स्पष्ट हो जाएगा। मैनाकनी ने मृदंग की ध्वनि पर ध्यान दिया तो चेत मच्छंदर गोरख आया शब्द उसे स्पष्ट सुनाई देने लगा। मैनाकनी ने परीक्षा लेने के लिए गोरखनाथ के स्थान पर अपने दरबार की मृदंग बजाने वाली स्त्री को बैठा दिया। जब उसने मृदंग बजाया तो वह शब्द निकलना बंद हो गया, परंतु जब गोरखनाथ जी ने दोबारा मृदंग को अपने हाथ में लिया तो वही शब्द फिर निकलने लगा। हनुमान जी मैनाकनी को रात में ही चेतावनी दे गए थे कि गोरखनाथ जी अपने गुरु को वापस ले जाने के लिए तिरिया राज्य में आ पहुंचा है। अतः मैनाकनी को यह समझते देर न लगी कि कलिंगा के साथ आई हुई स्त्री जो मृदंग बजा रही है वह स्त्री नहीं, आपूर्ति स्त्री के रूप में स्वयं गोरखनाथ जी हैं। मैनाकनी ने मृदंग बजाने वाली स्त्री रूपी गोरखनाथ जी को रोककर कलिंगा सहित उसकी अन्य सभी साथियों को पुरस्कार देकर विदा कर दिया। संगीत गोष्ठी समाप्त हो गई। दरबार भंग कर दिया गया। कलिंगा आदि स्त्रियों के चले जाने तथा दरबार भंग हो जाने के बाद मैनाकनी ने गोरखनाथ जी से कहा, अब आप मुझे अपना सच्चा परिचय देने की कृपा करें। यह सुनकर गोरखनाथ जी अपने यथार्थ रूप में प्रकट हो गए और मैनाकनी से कहने लगे, हे रानी, मैं मत्स्येंद्रनाथ जी का शिष्य गोरखनाथ हूँ और यहाँ अपने गुरु को वापस ले जाने के लिए आया हूँ। तिरिया राज्य में कोई पुरुष प्रवेश नहीं कर सकता, इसलिए मैं यहाँ कलिंगा के साथ स्त्री रूप बनाकर आया हूँ। यह सुनकर मैनाकनी उन्हें मत्स्येंद्रनाथ के समीप ले गई। गोरखनाथ जी ने अपने गुरु के चरणों का स्पर्श किया। गुरु ने अपने शिष्य को आशीर्वाद देते हुए हृदय से लगा लिया।
फिर अपने पास ही सिंहासन पर बैठाकर कुशल क्षेम पूछने लगे। 12 वर्ष बाद गुरु शिष्य की भेंट हुई थी। इस बीच नाथ पंथ में नए सिद्ध योगी प्रकट हो चुके थे। गोरखनाथ जी ने अपने गुरु को बद्रिका आश्रम में तप करने, कनिफानाथ से भेंट होने तथा अन्य घटनाओं का विवरण विस्तार पूर्वक कह सुनाया। तत्पश्चात उन्होंने हाथ जोड़ कहा, हे गुरुजी, आप तो सिद्ध योगी हैं, आपके ही प्रताप से मेरा भी यश फैला है, परंतु ऊर्ध्वर रेता ब्रह्मचारी होते हुए भी आप तिरिया राज्य में कैसे आ पहुँचे और यहाँ भोग विलास में पड़कर आपने अपने पंथ की मर्यादा को कैसे छोड़ दिया, वह आप मुझे बताने की कृपा करें। मत्स्येंद्र नाथ जी ने उत्तर दिया, हे शिष्य, तुम्हारा कहना बिल्कुल ठीक है, परंतु मैं जब तीर्थाटन करते हुए सेतुबंध रामेश्वर पहुंचा था, उस समय हनुमान जी ने मुझसे वचन लेकर मुझे यहाँ आने के लिए विवश कर दिया। इसी कारण मेरी यह दशा हुई है। इतना कहकर मत्स्येंद्र नाथ ने प्रारंभ से अंत तक सब विवरण विस्तार पूर्वक कह सुनाया और बोले, अब तुम किसी प्रकार मैनाकनी को तैयार कर लो तो मैं यहाँ से वापस लौट चलने के लिए तैयार हूँ। जय गुरु गोरखनाथ।